We were discussing the structure of atom, right? In this structure of atom, we already discussed the theory, different theories, okay? And as we discussed about the isotopes, okay? Isotopes kya the? Divya, what is the meaning of the isotope? Yeah, define isotope, unmute yourself. Give me one example. Isotope. What was the definition? When the mass number is same of two same elements. Right. Repeat karte ho. Isotopes we had discussed. I told you. Isotopes ko how you have to learn top. When there is change in top. Is tarah se yaad rakho. Isotopes are the atoms of the same element. Atoms of the same element. Theek hai? Atoms of the same element have same atomic number but different mass number. That is called isotopes. What is the meaning of the isotope? Isotopes are the, dekho do word use kar rahi hu, atoms of the, meaning atoms of same element having same atomic number but different mass number. But different mass number, that is called isotope, right? Bhavansh, what are the names of these three isotopes? Bhavansh. Dharya. Anji Karan, unmute yourself, bete. Protium, deuterium. Protium, deuterium, and tritium. Protium, deuterium, and tritium. HDT भी बोलते हैं हम इनको. These are the isotopes of the hydrogen. ठीक है? As I told you in the previous lecture, as I told you that different elements are there, like the having the different isotope. जिसमें से मैंने आपको कल पिछली बार बताया था 92 यूरेनियम 235, 92 यूरेनियम 238. अब इसमें से दिस आइसोटॉप इज यूज इन द न्यूक्लियर रिएक्टर, ठीक है, फॉर प्रोड्यूसिंग इलेक्ट्रिसिटी. दिस आइसोटॉप इज यूज, दिस इज नॉट यूज. सो डिफरेंट आइसोटॉप्स आर हैविंग देयर डिफरेंट यूजेस, डिफरेंट प्रॉपर्टीज, डिफरेंट एप्लीकेशन. सो आइसोटॉप्स की डेफिनेशन के बाद नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द एप्लीकेशन ऑफ द आइसोटॉप. Write down applications or the uses of isotope. Applications of isotopes. Yes. What are the different applications or the uses of isotope? Abhi maine ek bataya. What are the uses? हाँ जी दीक्षा, एक मिनट अनम्यूट करती हूँ. यस हाँ जी, अनम्यूट योरसेल्फ दीक्षा. मैम, दे आर रेडियो एक्टिव, सो दे आर यूज्ड इन चेकिंग द पाइप्स, वेयर एवर पाइप्स आर दैट दे आर डैमेज, द आइसोटोप्स आर यूज्ड टू डिटेक्ट द पाइप्स. व्हिच आइसोटोप? आई थिंक यूरेनियम. वेट, इट्स ओके. यस दिव्या, अभी हमने किस आइसोटॉप की बात की है? अनम्यूट कर सकते हो अपने आप को. व्हाई इट्स नॉट गोइंग ऑन? मैम यूरेनियम. यूरेनियम है ना, तो राइट डाउन द फर्स्ट, यही एप्लीकेशन लिखो. Abhi, as we talked about the isotope of uranium, so write down
isotope of uranium is used as fuel in nuclear reactor? Isotope of uranium, कौन सा? मैंने अभी बताया 92 यूरेनियम 235 इज यूज्ड एज अ फ्यूल इन न्यूक्लियर रिएक्टर. यस, एनी अदर यूज? एनी अदर? राइट डाउन. Isotope of carbon is used as carbon dating. What is the meaning of the carbon dating? Anyone? What is the meaning of carbon dating? किसी को पता है carbon dating? D या ये? मैम मेरे को पता है. बोलो. मैम मेरे को पता है. बोलो बोलो मैम. जैसे जो चीजें 100 ईयर से या 50 ईयर से नीचे दबी होती हैं अर्थ के, उसको निकालने के लिए और ये पता लगाने के लिए वो कितनी पुरानी है, इसलिए यूज, इसको कार्बन डेटिंग कहते हैं. इसके लिए भी यूज होता है. यू कैन से इट इज यूज्ड टू एस्टिमेट द एज ऑफ द फॉसिल्स. अगर सब पहले वो क्राइम क्या आता था, सीआईडी, इफ यू हैड सीन द सीआईडी, तो दे आर डूइंग द कार्बन डेटिंग. दे easily मतलब उसमें क्या दिखाते थे, they can tell ना कि इसको, बच्चे तितिक्षा ऑफ करो. हाँ, they used to tell ना कि इस चीज को इतना टाइम हो गया, 300 years पुरानी है, 25 years पुरानी है ये. How they came to know? हमें कैसे पता चलता है? ठीक है, due to this process, that is the carbon dating. Carbon dating means date पता लगती है, means they can identify. How carbon dating? मतलब they can estimate the age of the fossils. Because जितना carbon content बहुत उसकी चीज के अंदर present होगा ना, we can मतलब identify the age of that one. All organisms, living plants हैं, animals हैं, they all are made with the carbon. ठीक है, we are having a carbon content. तो carbon content reduce होता है. तो due to the presence of the carbon, we can identify or estimate the age of the fossils. That is called carbon dating. ठीक है, अगला लिखो थर्ड यूज. राइट डाउन द थर्ड यूज, जिसमें एक और आ जाता है. कोबाल्ट 60 इज यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ द कैंसर. कोबाल्ट, आइसोटोप ऑफ कोबाल्ट, कोबाल्ट सी कैपिटल ओ स्मॉल, 60 आइसोटोप इसका. कोबाल्ट 60 आइसोटोप जो है ना, दैट इज यूज्ड फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर. मैम जो आयोडीन का है आइसोटोप, वो गोइटर के लिए यूज होता है ना? बिल्कुल बिल्कुल, यूज्ड टू, यूज्ड इन द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर. ठीक है, एनी अदर? लिख लो आयोडीन वाला भी लिख लो. आयोडीन 131 इज यूज्ड. आयोडीन 131. ठीक है, ये जरूरी नहीं है. इट्स नॉट मतलब नो नीड टू राइट डाउन. आई एम जस्ट राइटिंग, बट इट इज नॉट कंपल्सरी दैट यू विल राइट डाउन दीज थिंग्स इन योर एग्जाम. यू कैन लीव दिस पार्ट. ठीक है जी, आयोडीन 131 इज यूज्ड फॉर डिटेक्शन एंड क्योर ऑफ थायरॉइड, और यू कैन से द गोइटर. Is used to detect and cure of goiter कह सकते हो, thyroid gland कह सकते हैं, we can say anything. इसी तरह से iron 59 is used जो होता है ना, 15 मतलब iron का जो है, that is for detecting the case of anemia. You can write down iodine of isotope of iron. Isotope of iron 59 होता है iron का, is used in case of anemia.
और कौन सा यूज हो सकता है? आपकी बुक में 3 डिफरेंट यूजेस भी गिवन है. हमारी एनसीईआरटी में और क्या गिवन है? लेट्स सी, वेट, देखते हैं. एक सेकेंड, हेयर इट इज गिवन, यूज फॉर केमिकल एंड मेडिकल मिस्ट्रीज. आइसोटॉप्स आर कॉमनली यूज इन लेबोरेटरी टू इन्वेस्टिगेट द स्टेप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन. यूरेनियम हमने लिख लिया. आयोडीन इज यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ द गोइटर. ठीक है, तो डिफरेंट आइसोटॉप्स, जो आइसोटॉप्स हैं, दीज आर हैविंग द डिफरेंट यूजेस. ठीक है, यू कैन राइट एनी 3 और द 4 यूजेस, एंड स्पेशली दैट इज गिवन इन योर बुक. क्लियर बेटा? इज इट क्लियर? जैसे एक मिनट में ये खोल रही हूँ. ठीक है, दीज आर द डिफरेंट, बट आप वही लिखो जो हमारी बुक में है. नो नीड टू डू दीज थिंग्स. ठीक है, आइसोटॉप ऑफ यू, आइसोटॉप ऑफ यूरेनियम हो गया, आइसोटॉप ऑफ कार्बन, आइसोटॉप ऑफ कोबाल्ट, आइसोटॉप ऑफ आयरन, आयोडीन, आयरन. ठीक है, दीज आर द डिफरेंट यूजेस ऑफ द डिफरेंट आइसोटॉप. इज इट क्लियर? नाउ द नेक्स्ट इज आइसोबार. The next is isobar. Write down the next one. That is the isobar. Okay. As we had discussed the isotope, but I told you that isotopes are the atoms of the same element. ये word बोला था. अब यहाँ लिखो atoms of डिफरेंट एलिमेंट. वहां सेम लिखवाया था, हियर यू विल राइट डाउन एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट. डिफरेंट एलिमेंट हैविंग सेम मास नंबर. वहां मास में चेंज था, हैविंग सेम मास नंबर बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर. Naturally, अगर हम बात कर रहे हैं कि डिफरेंट एलिमेंट्स हैं, तो इफ द डिफरेंट एलिमेंट्स आर देयर, दैट मींस द डिफरेंट एटॉमिक नंबर. इफ द एलिमेंट्स आर डिफरेंट, दैट मींस एटॉमिक नंबर इज डिफरेंट, बट मास नंबर इज सेम. बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर ठीक है इज कॉल्ड आइसोबार. एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट हैव same mass number but different atomic number, these are called isobars. ठीक है, example बताएगा कोई? लिखो 18 argon 40, 20 calcium 40. लिखो different elements and mass number is same. Argon and calcium different elements हो गए, different atomic number but same mass number, that is called isobars. Is it clear बेटे? Is it clear बच्चा? ठीक है, so we can write only one example and the definition is there. Is this point clear? यहां तक doubt? If any doubt, then please ask. Otherwise, फिर we will move further. हाँ जी, anyone is having any doubt? No? Then next topic. That is the average
atomic mass. Now we have to calculate the average atomic mass. We have to calculate average atomic mass. हो गया यहां तक? ठीक है. As I told you, the numerical value of this average atomic mass, how we will calculate, equal to mass of first isotope multiply by percentage plus mass of second isotope multiply by percentage mass of second isotope multiply by percentage divided by 100. This formula we will apply. If we are having the two isotopes, so we will do with the help of the two. If the three isotopes are given, so you will write down just 1H1, 1H2, 1H3. So we will write mass of first isotope multiply percentage plus mass of second isotope multiply percentage plus mass of third isotope. Matlab, as they will give us, we will do according to this formula. ठीक है. Now write down the numerical and try to solve it out. अच्छा, before this, चलो पहले यही करो. Write down the numerical. लिखिए numerical लिखिए. If the bromine write down if bromine atom is available in the form of two isotope (35Br79) and (35Br81). ठीक है, ये दो आइसोटॉप्स है 35Br79 जो 49.7% अवेलेबल है एंड दिस वन इज 50.3%. ठीक है, एंड यू हैव टू कैलकुलेट द एवरेज एटॉमिक मास. आपको उन्होंने आइसोटॉप्स दिए हैं एंड दे हैड गिवन यू द परसेंटेज. नाउ यू हैव टू कैलकुलेट द एवरेज एटॉमिक मास. क्या लिखेंगे? हाँ जी दिव्या बोलो. व्हाट इज द मास ऑफ द फर्स्ट आइसोटॉप? धैर्य अनम्यूट. 79 into 49.7 क्योंकि गिवन है. ठीक है, प्लस 81 into 50.3 डिवाइडेड बाय 100. ठीक है, नाउ कैलकुलेट करो. Yeah, 3926.3 + 4074.3 divided by 100. कितना आया प्लस करके? (800.6) divided by 100. 100 से डेसिमल कहाँ आ गया? 80.006. Yes, so this is the average atomic mass, that is 80.
80.00 कर सकते हैं एंड वी कैन राइट डाउन 80. दिस इज द एवरेज एटॉमिक मास. इज इट क्लियर बेटे? क्लियर है? प्रतीक्षा, आशना, अर्षिता, जसप्रीत, करण, जिया, बेटे इज दिस पॉइंट क्लियर? बिकॉज थ्री मार्क्स दिस न्यूमेरिकल तो डेफिनेटली विल कम एंड द थ्री न्यूमेरिकल्स आर मोस्टली गिवन. ठीक है, डेफिनेटली वी कैन चेंज द आइसोटॉप, वी कैन चेंज द वैल्यूज एंड यू हैव टू कैलकुलेट. सुरवीन प्रॉपर समझ आ गया बेटा? सुरवीन इज इट क्लियर? ठीक है, आई एम टेलिंग यू कि दिस तो क्वेश्चन डेफिनेटली विल कम बट वी विल चेंज द वैल्यूज. We will change the isotope and we will give the different value to calculate the average atomic mass. But the formula will remain same and you have to calculate. Chale aage? Any other doubt? Okay. Next, you will calculate. Write down. Aap nikalo next. Write down the average atomic mass of a sample of an element X is the average atomic mass of an element X is 16.2 U. ठीक है, अब आपको उन्होंने एवरेज एटॉमिक मास दे हैड गिवन. ठीक है जी, इट एग्जिस्ट इन द टू आइसोटॉप 8x16 एंड 8x18. इसके दो आइसोटॉप्स हैं 8x16 एंड 8x18. नाउ यू हैव टू कैलकुलेट द परसेंटेज. नाउ यू हैव टू कैलकुलेट परसेंटेज. मैं वो क्या लिखा हुआ है 16 8x और अगला क्या लिखा है 8x18. इनकी परसेंटेज कैलकुलेट करनी है. जैसे अभी पिछला सम हमने करा वेयर यू हैड सीन कि 49.7 था और दूसरा था 50.3, है ना? दीस टू परसेंटेजेस आर गिवन. तो अगर इफ वी विल ऐड दीस वन 100% पूरा आ रहा है. That means if the isotopes, if the two isotopes are there, percentage will be 100. Dono ki, if three, to wo tino ka sum jo hai wo 100. That means the percentage will be added 100 honi chahiye percentage. Right? Ab here they had given you the two isotopes. So let us assume 8x16 ki jo hai percentage, that is 100%. ठीक है, अगर हम यहां एक एज्यूम कर ले, सॉरी इसको एज्यूम करो ए, एक आइसोटॉप की परसेंटेज है ए. ठीक है, 8x18 की कितनी होगी? देखो टोटल परसेंटेज कितनी होती है 100, जिसमें से एक की मैंने कह दी ए है तो दूसरे की कितनी होगी 100 माइनस ए. इज इट क्लियर? अगर एक ए मान लिया, कोई भी नंबर मान लो एक की 10 है तो दूसरे की कितनी होगी 100 माइनस 10. ऐसे करेंगे. हेयर वी डोंट नो द परसेंटेज, वी हैव टू कैलकुलेट द परसेंटेज. सो वी विल एज्यूम इट, लेट द परसेंटेज इज ए या एक्स कुछ भी मान लो. वी आर एज्यूमिंग परसेंटेज ए, तो दूसरे की कितनी होगी 100 माइनस ए. ठीक है, नाउ सॉल्व करो इसको. एवरेज एटॉमिक मास कितना गिवन था 16.2. मास ऑफ फर्स्ट आइसोटॉप 16 मल्टीप्लाई ए प्लस मास ऑफ सेकेंड आइसोटॉप 18 मल्टीप्लाई 100 माइनस ए डिवाइडेड बाय 100. बच्चा इज दिस पॉइंट क्लियर? हाउ वी, हां जी धैर्य बोलो बेटा. मैम आंसर बताना था. वेट लेट मी आस्क. Yes, Gagan, is this point clear, beta? How we assume the percentage A?
गगन बेटा बोलो राइट नाउ मल्टीप्लाई दिस थिंग 16a अब दिस 18 विल मल्टीप्लाई बोथ द टर्म्स बिकॉज ब्रैकेट के बाहर है तो ये हो जाएगा 1800 माइनस 18a डिवाइडेड बाय 100 हियर 16.2 है ना नाउ आई एम डूइंग इट हियर 16.2 इक्वल टू 16a माइनस 18a माइनस 2a प्लस 1800 डिवाइडेड बाय 100 ठीक है 16.2 मल्टीप्लाई बाय 100 ये इधर आ गया इक्वल टू माइनस 2a प्लस 1800 ठीक है 1620 माइनस 2a प्लस 1800 1620 माइनस 1800 इक्वल टू माइनस 2a दिस कम्स माइनस 180 माइनस a 2 डिवाइड हो गया माइनस भी इधर ले आओ a कितनी आ गई 90% इज इट विजिबल बेटे देखो विजिबल है ना 90% एंड वी अज्यूम दिस इज a तो ये आ गया 90% This is 100 minus 90, that is the 10%. Is it clear? A, हमने 8x16 को A माना था, so we calculated, that is the 90%. Excuse me, ma'am. हाँ जी बेटे, हाँ जी करन. वहाँ पे -2A कैसे आया? बेटे ये देखो, ये 16A है, ठीक है? This is -18A. प्लस माइनस करेंगे माइनस एंड साइन किसका लगता है बड़ी रकम का दैट इज द माइनस दैट्स व्हाई माइनस ठीक है बच्चा ठीक है करण ओके यस मैम ओके ओके ठीक है बाय दिस वी कैन कैलकुलेट